हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपके लिए एक ऐसा काढ़ा लेकर आई हूँ जिसे पीने से आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है। इस काढ़े को पीने से वायरल इन्फेक्शन जैसी बीमारियाँ भी ठीक होती हैं। इस काढ़े को पीने से हमारी इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है और जुकाम, खांसी जैसी समस्याएं भी ठीक होती हैं। तो चलिए इस काढ़े को बनाते हैं। इस काढ़े को बनाने के लिए हमें तुलसी, दालचीनी, सौंठ, 2 इलायची, तेज़पात के पत्ते, काली मिर्च और 2 लौंग। काढ़े के लिए हमें गिलोय भी चाहिए। काढ़े में हम आधी गिलोय की डंडी डालेंगे और एक पत्ता डालेंगे। आप चाहो तो मोटी डंडी भी ले सकते हैं, मोटी डंडी और ज़्यादा अच्छी है। गिलोय से हमारी बुखार जैसी समस्याएं ठीक होती हैं। तो चलिए बनाते हैं। इसमें हम 2 गिलास पानी डालेंगे। पानी को हम अच्छे से बॉईल करेंगे। पानी को अच्छे से बॉईल होने के बाद हम इसमें अपनी सामग्री डालेंगे। पानी अच्छे से बॉईल हो गया है। इसमें हम दालचीनी डालेंगे। दालचीनी हमारी शरीर के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी है। दालचीनी से हमारे शरीर की इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है और ये गले के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी है। अब इसमें हम तेज़पात के पत्ते डालेंगे। लौंग डालेंगे। अब इसमें हम तुलसी डालेंगे। तुलसी हमारे शरीर के लिए बहुत अच्छी तुलसी से हमारी इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है। खांसी, जुकाम जैसी समस्याएं भी ठीक होती हैं। इसमें हम सौंठ डालेंगे। सौंठ भी हमारे शरीर के लिए बहुत अच्छी है। इससे गले की खराश भी ठीक होती है और आवाज़ भी ठीक होती है। अब इसमें हम काली मिर्च डालेंगे। अब इसको अच्छे से बॉईल करेंगे। फ्लेम मीडियम रखनी है। अब इसमें हम इलायची डालेंगे। अच्छे से चलाएंगे इसको हम। इसको हम जब तक गर्म करेंगे जब तक ये काढ़ा आधा ना रह जाए। अब इसमें हम गिलोय की लीव्स डालेंगे। अच्छे से इसको बॉईल करेंगे। अब इसमें हम गिलोय की डंडी डाल देंगे। अच्छे से चलाएंगे। अब इसको हम 10 मिनट के लिए बॉईल करेंगे।
हमारा काढ़ा बनके तैयार है। अब इसको हम छान लेंगे अच्छे से। ये काढ़ा हमें दिन में एक बार पीना है और गर्मियों में इस काढ़े को हमें ठंडा करके पीना है और सर्दियों में हमें इसे गुनगुना पीना है। इस काढ़े को हमें आधा कप पीना है। आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। थैंक यू।